Hey yo, these dudes right here, they ran into the wrong beehive. What would you do in this situation? अरे मेरे बाप रे बाप मक्खियाँ और तेरे आगे ऊपर के चलन दे अपन नदीम में गाड़ी ये सब आ रहे हैं मौलाना गिरा अरे बाप रे नदीम काट पर रहा मक्खियाँ अपनी अरे भागनर का ना ये गिराने रे है कौन ये गाड़ी में चलन दे अपने गाड़ी के नीचे घुस गया कौन है तो गाड़ी के नीचे घुस गया अपने देखना पोट्टा पड़ा अपने यहाँ आके क्या बात कर रहे हो हाँ ये पोट्टा पड़ा आगे चलो ना अपने से भागे नहीं आएगा गाड़ी यार निकालो तुम गाड़ी माचिस नहीं हो तो अभी इनको एक भी नहीं होने दो एक भी नहीं अरे जान दो अपनी यहाँ से आके नहीं है मक्का मक्का का आगे चलन दो मत सिर्फ खोल दो मत चलन दो पूरा किले पर मक्का है ये नहीं आसमत रे बहुत देखो